गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आज मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ कि रीजनिंग में हमें कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना चाहिए जिससे रेलवे एसएससी एंड अदर कंपटीशन की तैयारी में अच्छे से कर सकें। तो हमारा पहला चैप्टर है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर एंड मिसलेनियस सीरीज, एंड सेकेंड कोडिंग डिकोडिंग, थर्ड डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, फोर्थ order and ranking, fifth blood relation, and sixth syllogism, seven logical Venn diagram, eight sitting arrangement, nine analogy, 10 classification, 11 series, and 12 inserting the missing characters, 13 arithmetical reasoning, 14 सिम्बल्स एंड नोटेशंस, 15 नंबर पे है हमारा वर्ड फॉर्मेशन एंड लॉजिकल ऑर्डर ऑफ वर्ड्स, एंड 16 नंबर पे क्लॉक, 17 कैलेंडर, 18 नंबर पे क्यूब एंड क्यूबाइड एंड डाइस, 19 स्टेटमेंट एंड एजप्शन, 20 स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, 21 मिरर इमेज, एंड 22 नंबर पे पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग, एंड 23 नंबर पे काउंटिंग फिगर्स, 24 नंबर पे फिगर कंप्लीशन एम्बेडेड, फिगर ग्रुपिंग ऑफ आइडेंटिकल फिगर, फिगर मैट्रिक्स एंड फॉर्मेशन ऑफ फिगर, एंड 25 नॉन वर्बल रीजनिंग है जिसमें पहला सीरीज, दूसरा एनालॉजी एंड थर्ड क्लासिफिकेशन आता है, एंड 26 मैट्रिक्स। इन 26 चैप्टर को पढ़ के हम किसी भी एग्ज़ाम को अच्छी तरह से क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद।